हेलो दोस्तों। आज हम बात करेंगे कफ सिरप के बारे में। कफ सिरप को शुरू करने से पहले जान लेते हैं कफ के बारे में। कफ के दो टाइप्स होते हैं। पहली होती है ड्राई कफ मतलब कि सूखी खांसी। दूसरी होती है वेट कफ मतलब कि गीली खांसी या बलगम वाली खांसी। अगर देखिए बलगम का कलर वाइट होता है मतलब कि सफ़ेद होता है, तो इसका मतलब होता है जनरली पेशेंट को एलर्जी है या वायरल इन्फेक्शन हुआ है। अगर बलगम का कलर हरा है तो यहाँ पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। अगर बलगम के साथ खून आता है मतलब कि उसका कलर रेड है, इसका मतलब फेफड़ों में किसी टाइप की इंजरी है या फेफड़ों का कैंसर है। अगर बलगम का कलर ब्राउन है, इसका मतलब है फेफड़ों में कोई बीमारी है। नेक्स्ट यहाँ पर जानेंगे कॉज ऑफ कफ मतलब कि खांसी के कारण के बारे में। तो वह कौन कौन से कारण हो सकते हैं जिससे पेशेंट को खांसी हो सकती है। पहला कॉमन कोल्ड, जिसको हम सर्दी खांसी जुकाम के नाम से जानते हैं। दूसरा अपर या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन होना। नेक्स्ट एलर्जिक रिनाइटिस, अगर देखिए किसी एलर्जेंस के कारण रिनाइटिस हुआ है मतलब कि नोज में इन्फ्लामेशन हुआ है, तो इसके कारण भी कफ मतलब कि खांसी हो सकती है। या ऐसे पर्सन जो स्मोकिंग करते हैं मतलब कि धूम्रपान करते हैं। या क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, क्रोनिक मतलब कि लंबे समय से, और ब्रोंकाइटिस मतलब कि ब्रोंकस में इन्फ्लामेशन। अगर किसी भी शब्द के अंत में आइटिस शब्द आ जाता है, उसका मतलब होता है इन्फ्लामेशन। तो ब्रोंकस के अंदर इन्फ्लामेशन को हम ब्रोंकाइटिस के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस। पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस मतलब कि फेफड़ों की टीबी। फेफड़ों की टीबी के कारण भी कफ खांसी हो सकती है। नेक्स्ट आता है अस्थमा मतलब कि दमा। दमे के कारण भी खांसी हो सकती है। इसके अलावा गैस्ट्रो ईसोफेजियल रिफ्लेक्स मतलब कि स्टमक का कंटेंट ईसोफेगस में बैक हो जाना कहलाता है गैस्ट्रो ईसोफेजियल रिफ्लेक्स। और नेक्स्ट आता है निमोनिया। तो निमोनिया के कारण भी खांसी हो सकती है। तो ये थे खांसी के कुछ कारण। नेक्स्ट जान लेते हैं कफ सिरप में कौन कौन सी मेडिसिन्स होती हैं। कफ सिरप के अंदर डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन। तो ये डेक्स्ट्रोमिथोर्फन ये क्या करता है, ये ब्रेन में कफ सेंटर को सप्रेस करता है। अब जैसे ही कफ सेंटर सप्रेस हो जाता है, तो इसके सप्रेस होने के कारण पेशेंट को खांसी का एहसास कम होता है। नेक्स्ट इसके अंदर होती है क्लोरोफेनेरामाइन। ये एक एंटी एलर्जिक या एंटी हिस्टामिन मेडिसिन होती है। ये बहती नाक मतलब कि रनी नोज और वाटरी आइज और स्नीजिंग मतलब कि छींक को ये कम करती है। और नेक्स्ट इसमें होता है सल्ब्यूटामोल या लीबो सल्ब्यूटामोल। जैसे कि यहाँ पर एस्थलीन में सल्ब्यूटामोल दे रखा है। तो सल्ब्यूटामोल या लीवोसल्ब्यूटामोल का क्या काम होता है, ये ब्रोंकोडायलेटर की तरह काम करती है। ब्रोंकोडायलेटर का क्या मतलब होता है, ये सांस की नली को डायलेट करती है मतलब कि फैलाती है। इसके अलावा इसमें होता है एम्ब्रोक्सोल। एम्ब्रोक्सोल का क्या काम होता है, ये म्यूकोलिटिक की तरह काम करती है। म्यूकोलिटिक का क्या मतलब होता है, यहाँ पर देखिए दो टर्म है। पहला है म्यूको, दूसरा है लिटिक। म्यूको मतलब होता है म्यूकस और लिटिक का मतलब होता है तोड़ देना। एम्ब्रोक्सोल म्यूकस को ब्रेक करता है मतलब कि तोड़ देता है। तो अगर देखिए सांस की नली में कहीं म्यूकस है, तो ये इसको ब्रेक करने का काम करता है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है ग्वाइफेंसिन। ग्वाइफेंसिन का क्या काम होता है, ग्वाइफेंसिन म्यूकस को बाहर निकालने का काम करती है। तो ये म्यूकस को सांस की नली के द्वारा बाहर करने का काम करती है। तो मोस्टली सिरप्स में ये सारी मेडिसिन्स देखने को मिलती हैं। अब पेशेंट को नीड के अकॉर्डिंग ये सिरप्स प्रेस्क्राइब
की जा सकती हैं। ओके, थैंक यू।